ये है श्रीमान समाधान। ए साइड हीरो, फ्रंट इधर है। जैसा नाम वैसा काम। समाधान के बाद से हर बात का समाधान है ना। जालिम एग्जाम का समाधान। चैनो आराम का, सॉरी, जैकी चैनो आराम का समाधान। छोटी हाइट का समाधान। दम लगा के हईशा। और ये उड़ता हुआ नॉटी हार्ट का समाधान। जनाब, समाधान के ऐसे समाधान और एलोपैथी का रेगुलर रसपान मतलब पक्का नुकसान। इसीलिए सिर्फ नेचर चुनो। आए पहली छींक, तुरंत करो ठीक। हमदर्द जोशीना के साथ। रखे सर्दी खांसी से एक कदम आगे।